असलम एंड वेलकम टू कुकिंग क्रिएशन आज पहला एक और मीठा बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही जल्दी जाने वाला ईद की खुशियों में इस नीचे को बनाने और में अपनी बनाएगा इजाफा कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर मेरी रेसिपी को चेक कीजिए तो आइए स्टार्ट करते हैं बबल लोनट बनाना बहुत ही आसान रेसिपी है जो डिज़र्ट अरब में बहुत शौक से खाया जाता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है ज़रूर ट्राई कीजिएगा तो सबसे पहले जिन को मैंने को यूज़ करेंगे आपको बताते चलिए। मैंने इसमें लिया है फ्लावर वन कप मिल्क हाफ कप एग वन ठीक है और इसमें हम जाएगा एक आप पिंच ऑफ सॉल्ट वन टी स्पून पाउडर शुगर और वन ही टी स्पून गीस्ट इंस्टेंट गीस्ट भी है मैंने इसमें तो एक आपके पास होना चाहिए बाउल, विथ स्पैचुला और सबसे पहले हम फ्लावर को सिफ्ट कर लेंगे पाकिस्तान फ्लावर को हमेशा ज़रूर छान लिया करें ताकि अगर इसमें कोई पार्टिकल है जो कि आपकी बेकिंग को ख़राब करे तो वो निकल जाए तो ये पार्टिकल इसमें निकला जो कि नज़र तो आपको नहीं आ रहा होगा लेकिन ये बेकिंग में ज़्यादा जरूर ठीक हो गया अच्छा जी फ्लावर हमने सेफ्ट कर लिया है अब हम इसमें इनको एड कर लेते हैं ड्राई ग्रीन्स को जब भी आप फ्लावर ऐड करें सबसे पहले इसमें ड्राई ग्रीन्स ऐड कर लीजिए बहुत इजी रेसिपी है और ये बहुत जल्दी बन जाती है जस्ट कि आपके गेस्ट इन्फॉर्म कर रहे होंगे कि वो आ रहे हैं दस पंद्रह मिनट में तो आप इसको जल्दी से एज अ मीठा बना सकते हैं और तरीके से मिल सकते हैं कि इतनी जल्दी बन गया तो जनाब फ्लावर हम मिक्स कर चुके हैं अपने शुगर यीस्ट और सॉल्ट ड्राई ब्रीन्स के अंदर सबसे पहले आप इसमें आप डाल दीजिए एग को और इसको फोल्डिंग टेक्निक से फोल्ड कर लीजिए फोल्डिंग इसको कहते हैं दें, सेंटर में सेंटमीटर एग मिक्स हो चुका है अब आप इसमें ऐड कर दीजिए मिल्क मिल्क आप ध्यान से ऐड करें हाफ कप मैंने लिया है तो अब आप इसमें देख लीजिए कि कितना ऐड होगा बस आपको ज़रा लाइट सी सॉफ़्ट सी कंसिस्टेंसी चाहिए बिल्कुल आटे की तरह हार्ड नहीं करना हमने बस इतना हो जाए कि इसकी ज़बरदस्ती बॉल्स बन जाए जब आपका ये जो आटे का मिक्सचर है उसकी बनने की पहचान ये है कि आप इसको आहिस्ता से आराम से फोल्ड हो जाए तो अगेन इसमें मिल्क ऐड करेंगे ताकि इसकी कंसिस्टेंसी जो हमें चाहिए वो हमें मिल जाए इसको स्पैचुला की मदद से ऐसे प्रेस करते जाएं और बनाते जाएं। इतने से मटेरियल में हमारे 15 20 बबल डोनट्स तक के रेडी हो जाएंगे बस ये था इसका मिक्सिंग प्रोसीजर जैसे ही इसकी रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी हमें मिल जाएगी हम इसको ब्लेंड करना छोड़ देंगे चाहे तो वो जो फूड प्रोसेसर होते हैं उसमें इसको सट्टा सारे इंग्रीडियंट ऐड कर लीजिए और इसको बना लीजिए अच्छा द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जब भी आप यीस्ट किसी चीज़ में डालें फ्लावर में या फिर किसी भी चीज़ में जिसमें हमने उसको राइस करना हो सेल्फ रेजिंग फ्लावर हो प्लेन फ्लावर हो मैंने इसमें प्लेन फ्लावर लिया आप चाहे तो सेल्फ रेजिंग फ्लावर ले लीजिए अगर अगर सेल्फ रेजिंग फ्लावर ले रहे हैं तो हाफ टी स्पून यीस्ट इसमें जाएगी तो ध्यान बस ये रखना है कि जो आपने मिल्क लेना है वो ल्यूक बॉम लेना है मतलब कोसा गर्म स्लाइट सा गर्म आपको होना चाहिए अब ये देखें ये इसकी कॉन्सिस्टेंसी होती है ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा लूज तो ये हमारे फाइनल प्रोडक्ट है इसको हम आधा घंटा रखेंगे फॉइल रैप करके उसके बाद में आपको फ्राई करने का टेक्निक बताऊँगी और एंड पे हम बताएंगे कि हमको किस तरह तीन तरह डोनट्स अपने बबल डोनट्स को आप कर सकते हैं कोटिंग इसकी उसकी मैं कोटिंग के फ्री स्टाइल मैं आपको सिखाऊंगी शुगर के साथ भी गेस्ट के साथ भी पीनट बटर पैलाट जो भी आपके पास शॉपिंग पड़ी है आप उसके साथ इसको केस कर सकते हैं और किस तरह करना है सो स्टे ट्यून्ड और देखते रहें कुकिंग क्रिएशन जी जनाब हमारा फ्लावर तो बड़ा जबरदस्त राइज हो चुका है लेकिन लाइट आ चुकी है क्योंकि समझ आए तो, लाइट भी आपको ना तो मुझे बता भी कम नहीं है। गया जी? तो अब हमें चाहिए अपना जो अपना फ्लावर राइस हो चुका है आधे घंटे में अब हमें इसमें क्या करना है बटर चाहे तो सात लीजिए चाहे तो एंड लीजिए मैं स्टेज पर डालती हूँ फिर मुझे तसली रहती है कि भाई अब इसका फाइनल एक्सपीरियन हो गया है और बड़ा ज़बरदस्त है मेरे क्योंकि पता क्या जब फ्लावर जब मैं बटर पहले डालती हूँ ना हर बंदे का अपना एक्सपीरियंस होता है ट्राई रेडेस्ट चीज़ें होती हैं जब पहले बटर डालें तो उसमें वो सॉफ्टनेस नहीं आती जो आप बिल्कुल एंड पे डालें एंड पे डाल कर इस तरह हिला लीजिए अच्छा देखिए ये कंसिस्टेंसी इसकी कितनी अच्छी और स्मूथ बनी है अल्हम्दुलिल्लाह अब मैंने इसको बटर मिक्स कर लिया है अगेन हर एक अपना अपना एक्सपीरियंस होता है मेरा बटर का एंड एक्सपीरियंस ऐड करने का अच्छा रहा तो मैंने इसलिए आपको ये टिप दे दी कि बटर इस स्टेज पर जब आपका फ्लाव टेबल राइज हो जाए तो आप ऐड कर लीजिए स्पैचुला से सारी साइड साफ़ कर लीजिए उसके बाद आपने क्या करना है बहुत ही आसान प्रोसीजर है एक लें कप या बाउल या जो भी आपके पास अवेलेबल है उसमें आप ले लीजिए पाइपिंग बैग पाइपिंग बैग बहुत इजीली आपको किसी भी ग्रॉसरी स्टोर से मिल जाएंगे उसको आप डालें कप के अंदर और फिर इस तरह इसकी आप, आप इसके अंदर कर लेंगे ये प्रोसीजर आपने जस्ट बिल्कुल तब करना है कि जस्ट आपके मेहमान जो है वो अपने घर से 10-15 मिनट के फासले पे हैं तो चल पड़े हैं तो आप ये स्टार्ट कर लें प्रोसीजर अब ये देखें इस तरह बिल्कुल नीट रहेगा और गल नहीं फैलेगा आपने इसको पाइपिंग बैग में डाल के नीचे प्रेस कर देना है और जो लास्ट हमारा प्रोसीजर है जो मैं आपको दिखाऊंगी कढ़ाई पे तब हम इसकी कटिंग करेंगे ले जनो जी हमारा तो अब सेकंड लास्ट प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है उसमें हमने क्या करना है कि ये जो पाइपिंग बैग में हमने अपना मटेरियल फिल किया था हम इसको कर देंगे यहां से कट ठीक हो गया इसकी नोजल बन गई हमें कोई इसमें नोजल एक्स्ट्रा नहीं लगानी अब हमने क्या करना है सिंपली ऑयल गर्म करना है पैन में और हमने अपने दोनों से शुरू कर देने हैं इसमें रही ये देखें ऐसे और कट ऐसे इतने इतने साइज के दोनों बना लीजिए आंच को दुनिया ना कर लीजिए ना ज्यादा ना कम इतने इतने साइज के बना के कट करते जाए वो फिर अंदर जाके खुद ही फूल के बॉल बन जाएगी आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी इसको शेप देने की। इतने लेवल पे रखें कि ऑयल की छीनते भी पड़े आप पे। और इतने से से मटेरियल में आराम बीस पच्चीस लेकर हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए हीट वाला काम है ध्यान से करें अगर आप बिगनर्स हैं तो सुपरविजन में कीजिएगा ये देखिए कितने जबरदस्त निकल रहा है मैंने अभी आधे मटेरियल के बनाए हैं स्पून ले लें स्पैचुला ले लें ले, कोई भी चीज ले लें जिससे आपने इसकी पोजीशन को चेंज करना है शेप फॉर्म हो चुकी है और अब हम इसको जस्ट सिंपली टॉस कर ही जाएंगे

जो हमने करनी है डिपिंग प्रोसेस में करनी है वो भी बता दूंगी और क्या आपके पास ऑप्शंस हैं वो भी बता दूंगी तो देखते रहिए स्टेट यूनिट कुकिंग क्रिएशन ये देखें लाइट ब्राउन से हो गए हैं दो से तीन मिनट में ये पक जाते हैं बहुत ही इजी टू मेक है और जब आप जब आपको खाएंगे मेल्ट एंड मेल्थ है बिकॉज डिफरेंट फ्लेवर्स आप उसके ऊपर टॉपिंग करते हैं और बहुत ही मज़ेदार ये बन जाते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं आप ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक देना मत भूलिए ये देखिए बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाते हैं अच्छा कीप ऑन मूविंग आप उसको तो हिलाते रहें ताकि ये हर साइड से एक जैसे ब्राउन हो वंस <coughs> आप उसको डालेंगे पाइपिंग बैग से तो तब तो आप उसको इसकी शेप फॉर्म होने देना फिर दो चार पाँच सेकेंड के बाद उसको तो हिलाना शुरू कर दें ताकि ये हर जगह से एक जैसा ब्राउन होते निकले बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये बॉन्स की तरह बने हुए और बनाने बहुत ईजी और फॉन्ड टू मेक हैं बिगनर्स जो भी हैं वो सुपरविजन में बनाए बिकॉज इसमें ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो ये तो देखें ऑलमोस्ट हमारा ब्राउन कलर आ गया है जो हमें चाहिए था फ्लैश लाइट पर आपको लाइट लग रहा होगा लेकिन ये बहुत अच्छा इससे ब्राउन आ चुका है अच्छा रेडी रखें ताकि आप इसको फौरन अपने डिश आउट कर लें और इसका कलर भी ज़्यादा डार्क ब्राउंड ना हो सारे एक साथ ही डिश आउट कर लीजिए वेट ना करें फिर वो कलर में फ़र्क आ जाता है ये देखिए कितना खूबसूरत इवन कलर बहुत ही खूबसूरत अब हम इसको डिश आउट कर हैं और जनाब हमारे डोनट्स पबल डोनट्स बिल्कुल तैयार देखें कितने खूबसूरत और एक कप में कितने सारे बनकर आ गए हैं एक कैटर फुल हमारा सर्विंग के लिए रेडी है अब मैं दिखाती हूँ कि इसको किस आ, फ्लेवर्स में हमें टॉपअप करना है जी तो अब सबसे पहले आप क्या करें कि आप गर्मा गर्म डोनट्स में से थोड़ा सा पार्टनट्स के लें शुगर डोनट्स के लिए डिवाइड कर लीजिए कितने हमारे शुगर डोनट्स बन जाएंगे आपने क्या करना है कि क्रस्ट शुगर लेनी है और इसमें स्प्रिंकल कर देनी है और इसको ऐसे टॉस कर देना है चाहे तो इससे आप थोड़ा सा मेल्टेड बटर भी ऐड कर दीजिए ताकि अच्छे से आपकी कटी और शुगरी पसंद है तो और शुगर ऐड कर दीजिए। गुडोनेट्स बिल्कुल तैयार हैं ठीक हो गया अच्छा अब हम नेक्स्ट फिलिंग भी करेंगे एंड दैट इज हनी राइट तो हनी की टॉसिंग करना भी बहुत ही आसान है आप यहाँ पे ये लीजिए और थोड़े से डोनेट्स अगेन हम लेंगे और लास्ट जो फ्लेवर होगा वो मेरा फेवरेट होगा वो मैं आपको बताऊंगी कौन सा होगा आप सब सोचेंगे इट मस्ट इट मस्ट बी कैडबरी नटाला नो नो अच्छा जी अब इसमें आप हनी ऐड कर लीजिए भड़ों को हनी बहुत अच्छा लगता है तो आप उनको ये टेस्ट करवाएं तो उनको बहुत मज़े के लगेंगे ये देखें ये हमारे हनी बबल डोनट्स हो गए बहुत ही मज़ेदार से ज़बरदस्ती टॉफिंग के साथ हनी डोनट्स भी हो गए हमारे पास सबका फेवरेट स्पेशली गुरु का ज़्यादा फेवरेट पीनट बटर तो जी पीनट बटर भी ले लीजिए आप इसमें अराउंड वन टी स्पून जी, उस पर ले लीजिए आम मेल्टेड बटर थोड़ा सा इसको ऐसे मेल्ट डाउन करने की ले लीजिए ले आइए ऐसे थोड़ा सा आप दो तीन टीस्पून ही डालेंगे आ, ऑयल या बटर के तो ये मेल्ट डाउन हो जाएगा बस हमें इतना ही कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी बस और बाकी के डोनट्स भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको टोस्ट कर देंगे पीनट बटर में थोड़ा सा नटी फ्लेवर भी आ जाएगा चाहे तो नटेला में ऐड कर लीजिए आजकल तो इतने फ्लेवर्स मिल रहे हैं ना ट्विक्स के कैडबेरी के स्नीकर्स के जिस मर्ज़ी में चाहे आप इनको टोस्ट करें और एंजॉय करें बहुत ही मज़ेदार पीनट बटर शुगरी और शुगर कोटेड और हनी कोटेड मैंने आपको सिखाए हैं ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक देना मत भूलिए तो फाइनल लुक आपको डिस्क्रिप्शन पे और मेन पेज पर पे मिल जाएगी थैंक यू फॉर वॉचिंग एन्जॉय ईट विद योर लव वंस। कीप वाचिंग माई चैनल अल्लाह